मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब का बटन क्लिक कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि आपको नए वीडियोस के अपडेट मिलते रहें और ये बिल्कुल फ्री है। हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू हिमांशीज़ वर्ल्ड। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से बचने के लिए टैबलेट्स बनाने की रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही इजी है, आयुर्वेदिक प्रोडक्ट से बनने वाली है, बहुत ही आसान है। घर पे अवेलेबल थोड़ी सी चीज़ों से आप ये बहुत ही आसानी से टैबलेट्स बना सकते हैं और इनको स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपको हल्की सी सर्दी खांसी लगे तो आप इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिलीफ मिलता है इनसे। और आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। तो लेट्स स्टार्ट द रेसिपी। तो देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे मैंने कुछ सामान ले लिया है, इजीली अवेलेबल सामान है, कुछ स्पेशल सामान नहीं है। तो यहाँ पे मैंने बहुत थोड़ी सी चीज़ें ले ली है। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से थोड़ा थोड़ा बहुत बढ़ा सकते हैं। और ये टैबलेट्स बनाना बहुत ही आसान है, 10 मिनट के अंदर आपकी ये टैबलेट्स बन के तैयार हो जाएगी। तो देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे मैंने अजवाइन ले ली है। अजवाइन एज यू ऑल नो बहुत ही अच्छी होती है सर्दी के लिए। तो यहाँ मैंने 1/4 चम्मच के करीब अजवाइन ले ली है। इसके अलावा यहाँ पे मैंने लिया है दालचीनी का पाउडर। ये बाज़ार में आसानी से अवेलेबल है। तो ये मैंने लिया है 2 चुटकी। 3 लौंग ले ली है, लौंग भी बहुत ही अच्छी होती है सर्दी में खाना, तो 3 लौंग ली है मैंने। और यहाँ 5 से 7 मैंने काली मिर्च ले ली है। काली मिर्च गले की खराश के लिए बहुत ही अच्छी होती है, तो यहाँ पे मैंने 5 से 7 काली मिर्च ली है। और इसके अलावा मैंने यहाँ पे तुलसी पत्ता लिया है। यहाँ 10 से 15 मैंने तुलसी के पत्ते ले लिए हैं। तुलसी के पत्ते बहुत ही अच्छे होते हैं, एंटीबायोटिक होते हैं और सर्दी खांसी के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच के करीब हल्दी ली है। यह हल्दी आपको सबको मालूम होगा नेचुरल एंटीसेप्टिक होती है, बहुत ही अच्छी होती है सर्दी खांसी के लिए। यहाँ पे मैंने एक 2 से 3 इंच का टुकड़ा लिया है अदरक का, बड़ा टुकड़ा लिया है। और 1 डली मैंने गुड़ लिया है। ये कम से कम होगा आपका 1 डली का गुड़ होगा 1 कप के करीब, समझ लीजिए। और यहाँ पे मैंने 1 चुटकी के करीब नमक लिया है। तो व्यूअर्स, ये थोड़ी सी सामान है, आइए इनसे हम सर्दी खांसी में बनने वाली टैबलेट्स बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने मिक्सर जार ले लिया है। इसके अंदर मैं ये लौंग डाल दूंगी, जो हमारे मोटे मसाले हैं ये पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने अजवाइन डाल लेती हूँ, क्योंकि ये मुंह में आएंगे इसलिए इनको अच्छा सा बारीक पाउडर बनाना है हमें। तो अजवाइन, लौंग और काली मिर्च मैंने इसके अंदर डाल दी है। इनके जो दाने दाने आएंगे उनको हमको पीस लेना है, बिल्कुल पाउडर बना लेना है। और इसको बिल्कुल फाइन पाउडर बनाना है हमें। तो देखिए व्यूअर्स, इसको मैंने पीस लिया है और ये बहुत ही अच्छे तरीके से पिस गया है। लेकिन देखिए व्यूअर्स, ये थोड़ा दरदरा ही रहा है क्योंकि ये बहुत कम क्वांटिटी है। तो इसके अंदर मैं 2 से 3 चम्मच चीनी डाल दूंगी और चीनी डाल के फिर इसको पीसेंगे हम अच्छे से। और ये ढक दिया है देखिए मैंने, और बड़ा चम्मच मैंने चीनी डाला था। तो देखिए ये पिस गया है। चीनी डालने से बिल्कुल ही पाउडर हो जाएगा इसका और बहुत ही बारीक पाउडर हो जाएगा इसका। तो देखिए ये पीस लिया है मैंने चीनी के साथ और बहुत ही बारीक पाउडर हो गया है इसका। और इस तरीके से ये मुंह में नहीं आएगा। तो ये देखिए मैंने ना साइड में इसको निकाल लेती हूँ। तो व्यूअर्स, इस पाउडर के अंदर हमारे बाकी के जो हर्ब्स हैं वो भी मिला लेते हैं। तो ये जो पाउडर फॉर्म में मेरे पास दालचीनी का पाउडर पड़ा है, हल्दी पड़ी है और नमक पड़ा है, ये तीनों मैं इसके अंदर डाल देती हूँ। तो ये नमक भी पाउडर फॉर्म में है, दालचीनी भी पाउडर फॉर्म में है और हल्दी भी पाउडर फॉर्म में है हमारे पास। तो ये तीनों पाउडर फॉर्म्स मिला के हम एक पाउडर तैयार कर लेंगे। तो इसके अंदर हमारे सारे जो हर्ब्स हैं वो पाउडर फॉर्म में अवेलेबल हो गए हैं। तो ये हमारे 2 स्टेप होंगे, एक हमको पाउडर बनाना है और दूसरा हमको जूस बनाना है। तो यहाँ देखिए अदरक ले ली है मैंने और इस अदरक के मैं बड़े बड़े चंक्स काट लूँगी और मिक्सी में इसको पीसना है हमको। और इसके साथ साथ मैं इसके अंदर तुलसी के पत्ते भी डाल दूँगी। तो ये यहाँ पे जो मैंने 10 से 15 तुलसी के पत्ते रखे थे ये भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे, कम से कम 2 से 3 छोटे चम्मच के करीब, और इसको पीस लेंगे बिल्कुल अच्छा सा बारीक, बिल्कुल पेस्ट बना लेना है हमें इसका। तो देखिए व्यूअर्स, ये मैंने पेस्ट बिल्कुल अच्छे तरीके से पीस लिया है। देखिए बिल्कुल पेस्ट हो गया है ये। आपका भी इतना लिक्विड हो जाना चाहिए और बिल्कुल बारीक पेस्ट हो जाना चाहिए। अब इसको हम छान लेंगे और इसका पानी अलग कर लेंगे हम इसका। और इसको बिल्कुल अच्छे से छान लूँगी मैं और दबा दबा के इसका अच्छे से जूस निकाल लेंगे हम।
तो देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे हमारे पास ये अदरक का और तुलसी पत्ता का जूस तैयार हो गया है। और ये बहुत ही पावरफुल है क्योंकि इसके अंदर बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड जूस है अदरक का, और साथ में ये हमारा हर्ब्स वाला पाउडर तैयार हो गया है। तो ये दोनों हमारे इंग्रेडिएंट्स तैयार हैं। आइए अब हम गुड़ बना लेते हैं। तो देखिए व्यूअर्स, यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा ली है और गुड़ को मैंने पतला पतला काट लिया है। तो इसके अंदर गुड़ हम पिघाल लेंगे, गुड़ इसके अंदर डाल देंगे। मीडियम आंच पे हम इसको चला लेंगे गैस को। तो व्यूअर्स, इसको पिघालने के लिए लोग यूजुअली पानी डालते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने जो अदरक और तुलसी पत्तों का जो रस बनाया था वो मैं इसके अंदर डाल दूंगी। पानी डालने की आपको ज़रूरत नहीं है इसमें। तो इसको मिक्स कर लेंगे और इसको पिघाल लेंगे अच्छे से। अदरक भी पक जाएगी आपके साथ में, तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर रिलीज़ होगा, बहुत ही अच्छा असर करेगी ये अदरक आपके शरीर पे। तो इसको देखिए, मैंने हाई स्पीड में दिखा रही हूँ मैं आपको। ये मीडियम आंच पे मैंने उबाल लिया है और थोड़ा सा गुड़ पिघल गया है, तो इसमें मैंने पाउडर भी डाल दिया है, जो हमारा हर्ब्स वाला पाउडर था जिसके अंदर हमने सारी स्पाइसेस मिक्स किए थे। और ये भी इसके अंदर मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। और इसको हमको ले जाना है टॉफ़ी कंसिस्टेंसी तक, मतलब हार्ड कंसिस्टेंसी तक। तो इसको चेक करने के लिए मैं पानी ले लेती हूँ, ठंडा पानी मैंने ले लिया है। जब ये हमारा टॉफ़ी कंसिस्टेंसी तक पहुँच जाएगा तो हम इसको टेस्ट करेंगे इसमें डाल के। साथ के साथ मैं प्लेट भी तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने स्टील की प्लेट ली है, थोड़ा सा तेल लगा लूँगी ताकि जब हम टॉफ़ी बनाएं तो आसानी से छूट जाए, इसके ऊपर से चिपक ना जाए इसके ऊपर। अगर आप ऐसे ही डालेंगे तो आपकी टॉफ़ी चिपक जाएगी। तो देखिए व्यूअर्स, ये मुझे लगता है हार्ड कंसिस्टेंसी तक पहुंच गया है। और मीडियम आंच पे ही रखिए या लो आंच पे कर लीजिए, जलना नहीं चाहिए ये। तो देखिए, इसको टेस्ट कर लेते हैं। कम से कम 3 मिनट हुए हैं मुझे इसे पकाते हुए। आप या तो टाइम से चेक कीजिए या फिर इस तरीके से टेस्ट कर लीजिए, मुझे ये तरीका बेस्ट लगता है। और ये देखिए, मैंने इसके अंदर डाल दिया है। तो ये अभी भी सॉफ्ट है, इतना हार्ड हुआ नहीं है। तो हमको बिल्कुल हार्ड टॉफ़ी कंसिस्टेंसी तक ले जाना है। तो इसको हमें थोड़ा सा और पकाना होगा। तो कम से कम आधा मिनट में इसको और पका लूँगी मीडियम फ्लेम पे ही। और चलाते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, नहीं तो जल जाएगा। इसको मिक्स करते रहना है कंटिन्यूसली। तो देखिए व्यूअर्स, आधा मिनट और हो गया है। अब ये बहुत ही गाढ़ा हो गया है, तो एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। और इसको मैं 1 सेकंड के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी साइड में और इसको मिक्स करती जाऊँगी। इस टाइम पे बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, बिल्कुल जल जाएगा नहीं तो हमारा ये। और देखिए, ये देखिए बिल्कुल हार्ड टॉफ़ी की कंसिस्टेंसी हो गई है, ये हमारा बिल्कुल सेपरेट हो गया है। और ये आप अगर इसको बजा के देखेंगे तो ये बजने लगेगा, जैसे बिल्कुल ही हार्ड सरफेस होता है। तो ये अब गैस हम बंद कर देंगे और ये हमारी टॉफ़ी तैयार हो गई है। तो जो हमने प्लेट तैयार करके रखी थी, छोटे चम्मच से ऐसे राउंड्स निकाल लेंगे हम इस पर और बहुत ही आराम से इसके राउंड्स डालते जाएंगे। ध्यान रखिए, बहुत गर्म है तो थोड़ी सावधानी बरतिएगा। और देखिए, इस तरीके से टॉफ़ी की शेप हम इस पे बिठाते जाएंगे प्लेट पे। और बहुत ही सुंदर दिखता है, बहुत ही प्यारा दिखता है। पर ये जो टॉफ़ीज़ है, ये आप बना के और शीशी में भर के रख सकते हैं। कभी भी आपको सर्दी खांसी हो तो आप ये एक टॉफ़ी चूस लीजिए, बहुत ही अच्छे गले को तरावट देती है, खांसी जुकाम रोक देती है। साथ के साथ इसे आप दूध या चाय में मिक्स करके भी पी सकते हैं। बस एक टॉफ़ी डाल दीजिए आधा ग्लास दूध में, या फिर 1 कप चाय में 1 टॉफ़ी डाल दीजिए। आपका दूध भी मीठा हो जाएगा और साथ के साथ जो स्पाइसेस हैं उनका फ्लेवर भी दूध में आ जाएगा, चाय में आ जाएगा। तो आपकी मसाले वाली चाय बन के तैयार हो जाएगी गुड़ के मिठास के साथ। आपको चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए, थोड़ा सा ठंडा हो गया है, 5 से 6 मिनट मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया था और ये हमारी टॉफ़ीज़ बन के तैयार हो गई हैं। बहुत ही यूज़फुल रेसिपी है, आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसे बोतल में बना के रख दीजिए और आपके घर में ज़रूर काम आएगी। तो आई होप व्यूअर्स, आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक का बटन ज़रूर से ज़रूर क्लिक कीजिए। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा इसे फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो फिर मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। और ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के, जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। थैंक यू।